देखो भाई, अगर पिकअप ट्रक की बात आती है ना, तो आप सबके दिमाग में टोयोटा, राम या फोर्ड कंपनी का ही नाम आता है। और आए भी क्यों नहीं, क्योंकि इनके पिकअप ट्रक बहुत ज्यादा पावरफुल होते हैं। लेकिन आज का टॉपिक ये नहीं है। आज मैं आपको बताता हूँ क्या कंपनी ने भी अपना पहला पिकअप ट्रक लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम क्या टस्मन रखा है। अब घोड़ों की रेस में गधे भी दौड़ेंगे। इसमें इंजन के दो ऑप्शन मिलते हैं, 2.5 लीटर का पेट्रोल इंजन एंड 2.2 लीटर का डीजल इंजन। एंड ये प्रोड्यूस करती है 281 हॉर्स पावर एंड 421 न्यूटन मीटर टॉर्क। इसमें 17 इंची के अलॉय व्हील मिल जाते हैं एंड ऑप्शनल में 18 इंची। क्या कंपनी ने इसे खासकर ऑफ रोडिंग के लिए ही बनाया है एंड हैवी लोडेड वर्क के लिए। तुम्हें कैसे पता? बाकी जब ये टेस्टिंग में आएगी तभी पता चल पाएगा ये कितनी मजबूत है। और अगर बात स्पीड की जाए तो 0 to 100 10.4 सेकंड में कवर कर लेती है। और जब ये इंडिया में आएगी प्राइस 40 लाख के समथिंग होगा। 40 लाख। बेसिकली ग्लोबली तो 2025 में लॉन्च हो जाएगी, लेकिन इंडिया में 2026 में ही आएगी।